तुम्हारी जिंदिगी में एक नएक दोस्त ऐसी जरूर होगी जो स्कूल या कोचिंग में तुम्हारे लिए सीट बचा कर रखती है भले ही साथ में पूरा ग्रुप बैठा हो पर अपने लंच का हिस्सा तुम्हारे लिए जरूर बचा कर रखती है वो एक दोस्त जिसका नाम लेकर तुम अपने boyfriend से मिलने जाती है हाँ एक bestie जिसे तुम अपने relationship की सारी बाते बताती है वो एक दोस्त जिससे तुम्हारी wives match होती है वो एक दोस्त जिसकी दुश्मन तुम्हारी दुश्मन जरूर होती है स्कूल या कॉलेज में absent भी दोनों साथ में होती हो जिससे एक फालतु से topic पर तीन दिन घंटे बात होती हो वो एक दोस्त जिसके कहने पे ममा कहीं भी जाना permit करती है वो जो बदे पे सबसे पहले wish करती है वो एक दोस्त जिसकी पसंद भी तुम्हारी पसंद जैसे होती है तुम किसी दूसरी लड़की के साथ स्टोरी लगा दो तो उसे जलन जरूर होती है वो एक दोस्त जिसके तुम्हें पूरा भरोसा है लेकिन तू खुशियों का पिटा रहा है To be honest, तू मेरे चहरे समझ जाता है कि मेरे दिल आजुदास है I swear मेरे इतने करीब कोई नहीं है जितना तू मेरा खास है भले ही तो थोड़ा ना समझ है लेकिन मेरा हर मुश्किल में साथ देता है जब कभी मैं फसने वाला होता हूँ तो हर बात समाल लेता है मैं हूँ ना तिरे साथ तो किसी बात की tension मतली अगर और हमेशा मैं ही मोमस खिलाता हूँ कभी तू भी खिलाते हैं अगर मेरी लाइफ में तेरी जगा कभी कोई और नहीं लेगा और पहले ही बता वह उदार वाले पैसे वापिस कब देगा सच में तुस्से एक दिन भी बात ना हो तो बिल्गुल अच्छा नहीं लगता आज माली आये मैंने सब को तेरे अलावा को ये सच्छा नहीं लगता हमें दोस्ती में नॉबल प्राइज मिल जाए इतना प्यार है लेकिन सच बताओ यार तेरी बिना मेरी जिंदगी वेकरा दे I love you so much उन्हें जब जब मेरी जुरूरत थी मैंने हमेशा उनका साथ निभाया था मेरी जिंदगी में लोग तो कई थे लेकिन मैंने कुछ खास लोगों को ही अपना दोस्त बनाया था कहीं भी जाते थे हमेशा साथ जाते थे हम भी उनमें से थे जो अपने दोस्तों को अपनी जिंदगी बताते थे हसेंगे साथ रोएंगे साथ अपने हर दुख आपस में बाटेंगे हमने सोच रखा था कि एक दूसरे की शादी में बहुत नाचेंगे और वक्त बदला हालात बदले जब मेरी किस्मत ने मुझे से रिष्टा तोड़ दिया जब मुझे उनकी जरूरत थी तो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों ने मुझे अकेला छोड़ दिया शायद यादाश थोड़ी कमजोर थी उनकी कि उनके दुखों में हमेशा साथ निभाने वाला मैं उनको याद ना आया मेरी खुशियों में साथ मिभाने वाले मेरे दोस्त मेरे गमों में कोई काम ना आया इस नकाव वाली दुनिया में शायद ही कोई सच्चा है और वक्त के साथ मैं समझ गया कि कुछ आस्तीन के साथ के साथ रहने से अच्छा तो अकेले रहना अच्छा है